मेरे वॉलेट में 20,000 रुपए थे, कहाँ हैं? आवाज नहीं आ रही। मेरे वॉलेट में 20,000 रुपए थे, कहाँ हैं? सच में आवाज नहीं आ रही मुझे। मेरे वॉलेट में 20,000 रुपए थे, कहाँ हैं? नहीं आ रही आवाज। इधर आए, यहाँ बैठे आप, देखें आपको आती है आवाज। इधर बैठे जरा, इधर बैठे। रात को आप व्हाट्सएप पे किससे बात कर रहे थे? 3 बजे। आवाज नहीं आ रही। रात को व्हाट्सएप पे 3 बजे किससे बात कर रहे थे? आवाज इधर, वाकई इधर बैठकर आवाज नहीं आती।